सबसेट वन तो ऐसे ये वाला सिंबल किया जाता है सबसेट वन व्हिच इज बिलोंग्स टू सिंबल इज यूज व्हिच इज स्टेटमेंट इज फॉल्स स्टेटमेंट इज फॉल्स जरा बताना जल्दी से क्लियर है सबको इज इट क्लियर टू एवरीवन सबको क्लियर है जल्दी से चैट करो ओके सबको क्लियर है ना ओके आई विल गो फॉर नेक्स्ट क्वेश्चन ये जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं आप नोट कर रहे हो तो जल्दी से नोट कर लेना ओके आई विल गो फॉर नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड लेटर ए इज इक्वल्स टू वन टू एलिमेंट थ्री फोर फाइव विच ऑफ द फॉलोइंग Which of the following statements are incorrect? And why? One, subset 3 is subset of A. डाउट है इज इट डाउट टू एनीवन अबाउट दिस नो किसी को डाउट नहीं है मैं आगे चलूं ओके सेकंड क्वेश्चन एलिमेंट थ्री फोर
बाउंस टू सेट किए हैं इस तरह. ओके व्हाट अबाउट दिस. हां ये भी एक अलग है, ये भी सेट किए हैं. दिस इज करेक्ट. ओके मैंने इस पार्ट को निकाल देता हूं. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन फोर हो गए. फिफ्थ वन इज सबसेट ऑफ ए. सिक्स्थ सबसेट वन टू फाइव. वन टू फाइव इज सबसेट ऑफ ए. नाइन सेवन सेवन इज सबसेट ऑफ ए. एट ओके this is subset of A. So let us see first. This set is given. Element 1, 2, element 3, 4, and 5. Four elements contains. Therefore, 1 is subset of A. Incorrect. Because 1 is element, not a subset. If it is incorrect. Incorrect. The guidelines of four. Incorrect. Incorrect. Next. Subset, just see. Element 1, 2, and 5. Represented in curly pair of brackets. Subset. It is correct. Ye wala correct hai. Theek hai. Ab, number of subset and number of powers, number of elements powers hai humne padha tha. So at least two subset or two subset adding any one set. में से एक empty set होता है और एक itself होता है. Therefore इस set के लिए five is a subset है. Is correct. ठीक है आपका correct है. अब जरा ये देखना मैंने बता दिया था. Geometrical representation of empty set is only this R five. ये वाला ना single tone set होता है. कौन सा set होता है? Single tone. क्योंकि ये element five रख रहा है. Okay, therefore this is not a subset of A. Not a subset of A. Therefore it is incorrect. Is incorrect. देखो चार तो किसी को कुछ डाउट है. The third question is clear to all of you. Third question is clear to all of you. ओके वबी सर क्लियर. बीबी जवेरिया क्लियर. सबको क्लियर है. ऐश्वर्या इतना लेट क्यों किए, जल्दी से ज्वाइन हो जाओ. ओके आई विल गो फॉर फोर्थ क्वेश्चन. राइट डाउन ऑल द सबसेट्स of the following sets. Following sets. Okay. One big set A. Set A. In one. Set A, B. Set A. So here, N is equal to 1. The one element contains the tone set. That raised to power 1 equals number of subsets are 2 only, itself and 5. Therefore, subsets are 5 and itself this set. Here, n is equals to 2. So, number of elements raised to power 2 is equals to 4. Number of subsets are 4 subsets for this set. First 2 are empty set 1. Second itself A B third subset A fourth subset B. Third question. 1, 2, 3. So n is equals to 3. Number of subsets is equals to 2 raised to power 3 is 8. This subset contains
element 1, 2, 3, and element 2, 3. Let's count it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. There are 8 number of subsets for this set. Are you able to obtain number of subsets? Number of subsets कैसे लिखना है? इतने होंगे कि formula मैंने बता दिया है. इससे आप obtain कर सकते हो कि number of subsets कैसे find कर सकते हैं. Is it clear to all of you? सबको समझ में आ गया? Okay, Arina, very good. Bibi Zaviria, Vabisa. Okay, Mahek, Mohammad Ayan, Mariam. What about others? सबको clear है? Mohammad Zuneid. Okay. Next question पे जाता हूँ मैं. Okay. Next question. Okay, fifth question. How many elements has power set A if A is equal to 5? देखो ये वाला कॉम्पिटिटिव, या तो आपका वन मार्क क्वेश्चन आया है, कॉम्पिटिटिव में भी था, एसीटी में भी पूछा गया था, और आपको वन मार्क्स योर बोर्ड एग्जामिनेशन में भी आपको आया था. तो पावर सेट ए कंटेन्स फॉर्मूला इज एन ऑफ ए, दिस विल बी पावर एन. अब जरा आप ख्याल करो, ए कंटेन्स 5, इट मींस 0 एलिमेंट. कितने एलिमेंट है भाई? कितने एलिमेंट है भैया? एक ही है, एम्प्टी है, 0 एलिमेंट होते हैं. एम्प्टी सेट कंटेन्स 0 एलिमेंट. A raised to 0 means n is equal to 0. Aisha, Claire. Okay, what about others? Bibi Zaveria, Umme Ayman. What about others? Mariam, Alina, Pragati. Amina Khan, okay. S, isko meri noise sunai nahi de rahi hai? सामिया, देखो मेरी नॉइस क्लियर है, आपकी इसमें कुछ गड़बड़ होगी, जरा देखो. एक्सप्लेन वंस अगेन वबीसा, और एक बार एक्सप्लेन करूं. ओके, देन सी. हाउ मेनी एलिमेंट्स हैज द पावर सेट ऑफ ए? इफ सेट ए इज एम्प्टी सेट, एम्प्टी सेट वो होता है जिसमें 0 एलिमेंट होते हैं, कोई भी एलिमेंट नहीं होता, 0 एलिमेंट. देन वो ए एम्प्टी सेट है, तो उसमें n इज इक्वल टू 0 होंगे. M is equal to 0. That does not contain any element because this set is empty. Therefore, it is equal to 0. We know that the formula is number of elements in power set is equal to 2 raised to the power n raised to the power 0. Any number raised to power 0 is 1. So, total is set mein, power set mein, a bhi element hoga, wo hoga 5. अभी सर क्लियर है? जल्दी से चैट करो ताकि मैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाऊं. अभी सर, इज इट क्लियर? ओके, देखो मेरी नॉइस क्लियर है ना? इज इट आई एम क्लियरली ऑडिएबल एंड विजिबल? ओके, नेक्स्ट. I will go for next question. Sixth one. Sixth question. Write the following. Write the following as intervals. देखो आपके
आपके बोर्ड एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आए हुए हैं वन मार्क के लिए, देन फर्स्ट वन x such that x belongs to R, x is greater than minus 4, less than or equals to 6. Second one, x such that x belongs to R, x is greater than or equals to 3, less than or equals to 4. Then these sets, these intervals, yesterday I discussed intervals name, roster form, secondary form, and graphical representation. तो पूरा टेबल कॉलम बना के मैंने कल डिस्कस कर दिया है. अब यहाँ पे लिखना है कि ये secondary form में दिया है, तो हम roster form में लिखना है. तो यहाँ पे ये इसमें greater than minus 4 है, semi open, less than or equals to 6 है, semi close. तो open के लिए आपने rewrite यूज करना है minus 4, okay. Closed के लिए square bracket 6 is your answer. Semi open, semi close, minus 4 to 6. Next, your interval देखो. Closed interval है, both side closed है. Square bracket is the man. 3, 4, square bracket. Next, seventh question. Find the following. Find the following in set builder form. The opposite. First one. Minus 3, 0. Just see. Second one. 6, 12. Closed interval. Third. Semi open, semi closed. Fourth. Semi-close, semi-open, minus 23 to 5. Let's see. ये वाला both side open है, ये open interval है. Set to the form में कैसे लिखते हैं? X such that x belongs to R. ये open है. Upper limit, lower limit does not include it. So include नहीं करता है. X greater than minus 3, less than 0. Greater than minus 3, less than 0. Okay, next, x such that x belongs to R. ये वाला upper limit, lower limit included है, closed interval है. X greater than or equals to 6, less than or equals to 12. For this interval, semi open, semi close. तो मतलब है, lower limit not included, upper limit is included. X such that x belongs to R. X is greater than 6. देखो यहाँ पे close है, यहाँ पे open है. 6 not included. Open. X is greater than 6, but less than or equals to 12. One more. X such that x belongs to R. X is greater than or equals to minus 23, less than 5. Is it clear to everyone how to convert? How to convert set builder form to roster form, roster form to set builder form, intervals? किसी को कुछ doubt है? किसी को कुछ doubt है? Mariam, Claire, what about others? जल्दी से chat करो. मैं Ayman. Okay, no doubt. मोहम्मद अयान, प्रगति, और किसी को कुछ doubt है? बीबी जवेरिया, सबाता, सुबाता. Okay, no doubt, sir. ठीक है, मैं आगे चलूं. आयशा, क्लेयर, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मैं चलता हूं. ओके, इसको हटा दो. एट क्वेश्चन. यूनिवर्सल सेट आर सिक्स would you propose for each of the following? First one,
एवन द सेट ऑफ एक्सोसेलस ट्रायंगल्स. मैंने जब सबसे और इनवर्सल सेट एक्सप्लेन किया था तब बता दिया था कि कैसे यूनिवर्सल सेट लेते हैं. यूनिवर्सल सेट में बिगर सेट, सबसे बड़ा सेट, उसके जो रिमेनिंग सेट होते हैं उससे छोटे होते हैं या तो उसके इक्वल होते हैं. हमने आ रहा है राइट ट्रायंगल्स, मेनी टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स आते हैं. तो बहुत सारे ट्रायंगल्स हैं, इसमें से सिर्फ हमने राइट ट्रायंगल्स लिया हुआ है सेट में राइट ट्रायंगल्स. देयरफॉर इसका यूनिवर्सल सेट क्या होगा? यूनिवर्सल सेट इज All triangles. So universal set होगा. All types, इतने भी types के sets triangles हैं, तो पूरे triangles का set universal set होगा इस पूरा set के लिए. अब यहाँ पे set of isosceles triangle same होगा. ये भी इसके लिए भी universal set, set of all triangles होगा. इसके लिए मैं यहाँ पे ऐसे ले लेता हूँ. किसी को कुछ doubt है? यूनिवर्सल सेट के लिए किसी को कुछ डाउट है? एस सबको क्लियर है? ओके नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन. गिवन सेट ए 1 2 3, सेट बी 2 4 6 9, which of the following may be considered as universal set. Universal set. Sets A, B, and C. देखो, there are four options given for my question. Given the sets A, which contains elements 1, 2, 3. Set B, which contains elements 2, 4, 6. Set C contains the elements 0, 2, 4, 6, 8. Which of the following may be considered as universal sets, universal set for A, B, and C? There are four options are given. First one, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. सेकेंड मैं यहाँ लिखता हूँ एंटी सेट. थर्ड वन 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. फोर्थ वन 1 2 3 4 5 6 7 8. यहाँ पे ना जीरो है, 1 2 3 यहाँ पर भी है, रिपीट करने की कोई जरूरत नहीं है. तो 1 2 3 4 6 8 जैसे 1 2 3 4 6 8 इतने एलिमेंट इन तीनों में है, तो इससे ज्यादा वाले कम से कम इसके इक्वल वाला सेट यूनिवर्सल सेट होगा. Therefore, second तो नहीं होगा,
थर्ड जीरो भी है, वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन, कौन सा होगा? थर्ड होगा और फोर्थ इज नॉट करेक्ट। आंसर आंसर क्या होगा? थर्ड होगा, थर्ड इज इट्स आंसर। समझ में आ गया? किसी को क्लियर डाउट है? Is it my voice is clear to all of you? Board clearly दिख रहा है ना? Writing clear दिख रही है अभी? सुबाता पठान, okay, अभी writing clear दिख रही है? Okay, then this completes your exercise number 1.3. अभी आपका 1.3 exercise complete हो गया। और कुछ पांच मिनट बाकी है, यूनियन के बारे में बताता हूं। ओके, लाइन डायग्राम्स, लाइन डायग्राम्स ये वाला आपका प्रॉब्लमेटिक पार्ट आप ब्लू नहीं करोगे, ये आपके JEE में भी आता है, NDA में भी आता है और KCET में भी आता है और इसके आगे वाला पार्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और ये ना कॉम्पिटिटिव मैथमेटिकल रीजनिंग में भी इसके क्वेश्चंस आते हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बोल के मैथमेटिकल रीजनिंग, रीजनिंग बेस पे IAS क्वेश्चन भी आते हैं, इस पे IAS IPS के क्वेश्चंस भी इस पे आते हैं, AS के क्वेश्चंस इस पे आते हैं। ये वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको अच्छे से समझना है। मैथमेटिशियन जॉन बेन ने बताया कि टेक्स्ट को डायग्रामेटिकली कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। देयरफॉर अकॉर्डिंग टू देम, अकॉर्डिंग टू बेन, यूनिवर्सल सेट, यूनिवर्सल सेट इज रिप्रेजेंटेड एज रेक्टेंगल। से रिप्रेजेंट करते हैं रेक्टेंगल से, यूनिवर्सल सेट इज रिप्रेजेंटेड विद रेक्टेंगल। सबसेट्स, सबसेट्स रिप्रेजेंटेड विद सर्कल्स, सर्कल्स, सर्कल्स ये शेप होता है सर्कल का, ओके। और ओवल, ओवल या तो इसको एलिप्स भी बोलते हैं, एग शेप होता है ना, एग शेप ऐसा वाला शेप। तो ये वाला पॉइंट याद रखो, यूनिवर्सल सेट इज रिप्रेजेंटेड बाय रेक्टेंगल, सबसेट्स आर रिप्रेजेंटेड बाय सर्कल्स और ओवल और एलिप्स शेप, इस तरह का शेप होता है। तो अब आगे चलकर पहले यूनियन ऑपरेशंस पढ़ेंगे, उसके बाद लास्ट एक्सरसाइज कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और उसको कैसे सॉल्व करना है, कौन से वाले फॉर्मूले बनाना है, इस यूनियन ऑपरेशंस के बाद मैं एक्सप्लेन करूंगा। दिस इज वेन डायग्राम्स, ऑपरेशंस, ऑपरेशंस ऑफ सेट्स, ऑपरेशंस ऑफ सेट्स, इज इट क्लियर अबाउट वेन डायग्राम्स? Is it clear about Venn diagrams? किसी को कुछ डाउट है Venn diagram के लिए? No sir, okay. ठीक है, अभी कुछ ही मिनट बाकी है, इससे पहले कि आपकी मीटिंग टॉप हो जाए मैं यूनियन के बारे में बताता हूँ। ओके, फर्स्ट ऑपरेशन, ऑपरेशन मीन्स अप एंड डाउन, हार्ड ऑपरेशन नहीं है यहाँ पे। ऑपरेशन मीन्स जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन होता है, वैसे यहाँ पे यूनियन और इंटरसेक्शन होता है। यूनियन ऑफ सेट्स, ओके। अब यूनियन है तो स्मॉल यू से डिनोट करते हैं, यूनिवर्सल सेट, यूनिवर्सल सेट कैसे डिनोट करते हैं, कैपिटल यू से। Make it correct, समझ लो अच्छे से, यूनिवर्सल सेट
कैपिटल यू से डिनोट करते हैं और यूनियन ऑफ सेट कॉल क्यू से डिनोट करते हैं। बहुत ही सिंपल कांसेप्ट है, बहुत ही सिंपल कांसेप्ट है। देखो सेट ए, सेट ए, ओके, सेट ए 1 2 3, सेट बी 2 3 4, ओके। यूनियन मींस all the elements which are belongs to set A and set B. But remember, in the set no need to write more than once a time element. Right? No need to write more than one time. Therefore, A union B. A union B. कैसे लिखते हैं? यहाँ पे one है, यहाँ पे नहीं है। एक में भी है तो लिखना है। यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, रिपीटेड है, ओनली वन टाइम लिखना है। बी यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, नो नीड टू राइट मोर देन वन टाइम, वन टाइम। थ्री, और यहाँ पर और है, इन दोनों में से एक बार भी है